जब फागुन की हवा पहली बार खेतों को छूती है तो सरसों के फूल सिर उठा लेते हैं, जैसे किसी ने कान में कह दिया हो, सजना आ रहे हैं रंग खेलने। गांव की गलियों में दूर से ढोल की थाप सुनाई देती है और बच्चों की टोली आंगन आंगन दौड़ने लगती है। होली आई रे, ये बस रंगों का त्योहार नहीं, ये उस रिश्ते की रस्म है जो हमारी धरती और आकाश के बीच है। रंगों से, गानों से, हंसी से, आंसुओं से बना रिश्ता। उत्तराखंड के पहाड़ों में जब होली आती है तो बर्फ से ढके शिखर भी कान लगाकर सुनते हैं। यहाँ की होली बैठ की होली कहलाती है। गांव के चौपालों में हारमोनियम, ढोलक, मंजीरा और पुराने होली गीतों की महफिल जमती है। बूढ़े जवान सब मिलकर गाते हैं, खेलो रसिया होली गढ़वाली। हर गीत में कृष्ण की छवि बसती है और हर सुर में राधा का श्रृंगार झलकता है। पहाड़ों की हवा भी इन सुरों को पकड़कर नीचे मैदानों तक ले जाती है। उत्तर प्रदेश का रंग तो और भी चटक है। ब्रज की होली तो दुनिया भर में मशहूर है। बरसाना की लड़मार होली देखे तो लगे जैसे राधा की सहेलियां कृष्ण से बीते बरस का हिसाब मांग रही हैं। और वृंदावन में जब बांके बिहारी के मंदिर में फूलों की होली होती है तो वो फूल सीधे आत्मा पर गिरते हैं। गुलाब, गेंदा, टेसू के फूल हवा में उड़ते हैं और हर फूल में प्रेम की खुशबू बस जाती है। वहाँ की गलियों में कोई कहता है कान्हा बरसाने में आया और पूरा गांव झूमने लगता है। लेकिन होली की कहानी सिर्फ रंगों की नहीं है। उसके पीछे वो धड़कती आग है जिसमें बुराई का अहंकार जलकर राख हुआ था। हिरण्यकश्यप, जिसे अपनी ताकत पर घमंड था, जो चाहता था कि लोग उसे भगवान माने, और उसका बेटा प्रहलाद, जिसने सिर्फ विष्णु को भगवान माना। हिरण्यकश्यप ने अपने ही बेटे को मारने की सोची। अपनी बहन होलिका को बुलाया, जिसके पास अग्नि से बचने का वरदान था। प्रहलाद को गोद में लेकर वो आग में बैठी, लेकिन भक्त की भक्ति ने अग्नि को भी राह दिखा दी। होलिका जल गई, प्रहलाद बच गया। तभी से जलती होली में लोग अपनी बुरी आदतें, झूठ, छल, कपट सब फेंक देते हैं ताकि अगले दिन नए मन से रंग खेल सकें। दक्षिण भारत में होली का रंग थोड़ा अलग है। यहाँ इसे प्रेम और पुनर्जन्म का त्योहार कहते हैं। शिव और कामदेव की कहानी जुड़ी है इससे। कहते हैं शिव जी की कठोर तपस्या तोड़ने के लिए कामदेव ने पुष्प बाण चलाया। शिव ने क्रोध में आकर उसे भस्म कर दिया। लेकिन प्रेम कभी मरता नहीं। शिव ने खुद कहा कामदेव हर होली पर नया जन्म लेगा। इसलिए तमिलनाडु में होली को कामन पंडिगई कहते हैं, जहां लोग प्रेम और पुनर्जन्म दोनों का उत्सव मनाते हैं। आंध्र प्रदेश और कर्नाटक में भी होली है, लेकिन वहां रंगों से ज्यादा भक्ति का रंग गाढ़ा है। गांव के मंदिरों में विशेष पूजा होती है। देवताओं को रंग चढ़ाया जाता है, जैसे खुद भगवान भी होली खेलने उतरे हों। लकड़ियों का बड़ा ढेर जलाकर होली का दहन किया जाता है। बुराई राख बन जाती है और भक्ति का प्रहलाद बच जाता है। वैज्ञानिकों की नज़र में भी होली का रंग खास है। फागुन में मौसम बदलता है, ठंड से गर्मी की ओर। शरीर में कई तरह के बैक्टीरिया पनपते हैं। होलिका दहन की आग और उसकी तपिश उस वातावरण को शुद्ध करती है। पहले तो लोग होलिका की परिक्रमा कर उसमें गेहूं की बालियां भूनते थे। वो स्वाद ही नहीं, सेहत भी देता था। रंगों का विज्ञान भी कम दिलचस्प नहीं। पुराने समय में रंग फूलों, हल्दी, चंदन, नीम से बनाए जाते थे। टेसू के फूलों का रंग त्वचा को ठंडक देता था। नीम का रंग बैक्टीरिया मिटाता था। चंदन की खुशबू मन को ठंडा करती थी। तब रंग सिर्फ खेल नहीं, आयुर्वेद का हिस्सा भी है। और होली का असली रंग तो रिश्तों में है। गांवों में होली से पहले पुराने झगड़े सुलझाए जाते हैं, गिले शिकवे मिटाए जाते हैं। बड़े बुजुर्ग आंगन में बैठकर अपने हाथों से बच्चों के माथे पर गुलाल लगाते हैं, जैसे कह रहे हैं बेटा बस यही रंग जीवन भर टिका रहे। बहुएं सास के पैरों में रंग डालती हैं और सास बहू के गाल पर। ये रंग सुलह के हैं, माफ करने के हैं, जोड़ने के हैं। और जब सुबह रंग खेलने की बारी आती है तो बच्चे छतों पर बाल्टी लेकर तैयार रहते हैं। नीचे से कोई निकले तो बस धप और पूरा रंगीन। फिर वही आदमी बाल्टी उठाकर पलटवार करता है और मोहल्ला रंग से तरबतर हो जाता है। ठहाकों में रिश्तों की नई गांठें बनती हैं। दुनिया ने अब होली को सिर्फ रंगों का त्योहार समझा है, लेकिन हमारे लिए ये आत्मा का उत्सव है। जब गाल गुलाबी होते हैं तो मन भी हल्का हो जाता है। जब हाथ रंग से सराबोर होते हैं
दिल भी खुशियों में भीग जाता है। ये त्योहार सिखाता है, जैसे रंग धुल जाते हैं वैसे ही मन के मैल को भी धो डालो। बुराई को होलिका में फेंको और अपने भीतर के प्रहलाद को बचा लो। तो जब इस बार रंग उठाओ तो उसमें सिर्फ गुलाल मत घोलना, उसमें कहानी भी मिलाना। वो कहानी जो प्रहलाद से शुरू हुई, राधा कृष्ण पर ठहरी और हर घर के आंगन तक पहुंची। रंगों से नहीं, मुस्कान से रंगना, और ऐसा रंग लगाना जो अगले साल तक उतरे ही नहीं। क्योंकि होली सिर्फ त्योहार नहीं, ये उस मिट्टी की सांस है जिसमें प्रहलाद की भक्ति, होलिका की राख, कृष्ण की मुरली, राधा का प्रेम, शिव का ध्यान, कामदेव का पुनर्जन्म और गांव की चौपालों का सुर एक साथ बहता है। ये रंग रंग नहीं, पूरा जीवन है। तो चलो, इस बार होली में सिर्फ रंग मत खेलना, कोई पुराना झगड़ा भूल जाना, किसी भूले रिश्ते को फोन कर लेना और कह देना, चलो दोस्त, इस बार फिर से रंग चलाओ। होली है,